बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूं समरीन और आप लोग देख रहे हैं समर्स किचन। आज आपके साथ बहुत ही परफेक्ट चिकन स्टीम रोस्ट की रेसिपी शेयर करूंगी जो कि अक्सर आपने शादी ब्याह में ज़रूर खाई होगी। वीडियो को आप लोगों ने एंड तक ज़रूर देखना है। आप लोगों के साथ कुछ टिप्स शेयर करूंगी जिससे आप लोग भी अपने घर पर परफेक्ट स्टीम रोस्ट तैयार कर सकते हैं। रेसिपी स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोग मेरे चैनल पर न्यू हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बिना टाइम को वेस्ट किए रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। स्टीम रोस्ट बनाने के लिए हमने यहाँ पर 5 चिकन क्वार्टर्स का इस्तेमाल किया है। आपने पहले चिकन को अच्छे से वॉश करके ड्राई कर लेना है। उसके बाद आपने इसके ऊपर कट्स लगा लेने हैं दोनों साइडों पर। अब इसमें 2 टीस्पून नमक शामिल करेंगे। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से भी शामिल कर सकते हैं। 2 टेबल स्पून इसमें सफ़ेद सिरके का इस्तेमाल करेंगे। अब नमक और सिरके को हाथ की मदद से अच्छी तरह से मल-मल के लगाना है। स्टीम रोस्ट बनाने के लिए ये स्टेप करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि जब आप ये स्टेप कर लेंगे तो इसमें जितना भी एक्स्ट्रा ब्लड होगा वो निकल जाएगा। अब चिकन को कवर करके 1 घंटे के लिए फ्रिज में रखेंगे। 1 घंटे के बाद इसे मीडियम टू हाई फ्लेम पर थोड़ा-सा फ्राई करेंगे। आपने ऑयल को मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही प्रीहीट करना है और मीडियम टू हाई फ्लेम पर ही आपने इसे फ्राई करना है। एक साइड से 3 से 4 मिनट तक आपने फ्राई करना है, फिर 3 से 4 मिनट के बाद आपने इसकी साइड को चेंज कर देना है। तकरीबन चिकन को फ्राई होने में 7 से 8 मिनट लगेंगे। स्टीम रोस्ट बनाने से पहले अगर चिकन को फ्राई कर लिया जाए तो चिकन में किसी भी तरह की स्मेल बाकी नहीं रहती। फ्राई किए हुए चिकन को आपने पहले ठंडा कर लेना है। अब इसकी सेकंड मैरिनेशन करते हैं। हाफ़ टेबल स्पून इसमें कुटा हुआ धनिया शामिल करेंगे। 1 टीस्पून इसमें जीरा शामिल कर देंगे। 1 टीस्पून काली मिर्चों का पाउडर शामिल करेंगे। आधा टेबल स्पून इसमें कुटी हुई लाल मिर्चें शामिल करेंगे। 1 टीस्पून लाल मिर्चों का पाउडर शामिल करेंगे इसमें। 1 ही टीस्पून इसमें लहसुन पाउडर भी शामिल करेंगे और आपने 1 ही टीस्पून इसमें अदरक पाउडर भी शामिल करना है। अब इसमें 2 पिंच अजवाइन के शामिल करेंगे और आधी टीस्पून इसमें हल्दी पाउडर का शामिल करेंगे। अब इसमें 1 टेबल स्पून चिली सॉस का शामिल कर देंगे और 1 टेबल स्पून इसमें सोया सॉस शामिल करेंगे। 2 टेबल स्पून इसमें फ्रेश लेमन जूस का इस्तेमाल करेंगे और 3 टेबल स्पून इसमें गाढ़ा दही शामिल करेंगे। दही आप लोगों ने गाढ़ा ही इस्तेमाल करना है। अब हाथों की मदद से अच्छी तरह से इस मसाले को चिकन के ऊपर लगा लेंगे। अच्छी तरह से चिकन को मैरिनेट करने के बाद आपने इसे कवर करके 1 घंटे के लिए छोड़ देना है। अब एक पुराना पैन लेंगे, उसमें एक स्टैंड रखेंगे। 4 से 5 कप इसमें पानी शामिल करेंगे। स्टैंड के ऊपर पार्चमेंट पेपर रखेंगे। पार्चमेंट पेपर के ऊपर आपने हल्के-हल्के से सुराख कर लेने हैं। अब मैरिनेट किया हुआ चिकन इसके ऊपर रखेंगे और दोबारा से इसको पार्चमेंट पेपर से कवर करेंगे। कवर करने के बाद इसे 40 से 50 मिनट तक आप लोगों ने मीडियम टू लो फ्लेम पर स्टीम करना है। तो लीजिए, तैयार है हमारी बहुत ही परफेक्ट और ऑथेंटिक चिकन स्टीम रोस्ट की रेसिपी, जिसे मैंने बहुत ही आसानी से आपको समझाने की कोशिश की है। अब मैं आपको एक पीस तोड़कर दिखाती हूँ कि ये किस कदर सॉफ्ट बनकर तैयार हुआ है। वीडियो में आप लोग देख सकते हैं कि चिकन पीसेस बहुत अच्छे से गल चुके हैं और इनमें ब्लड का नामो निशान भी नहीं है। चिकन स्टीम रोस्ट की ये रेसिपी दावतों के लिए भी आइडियल रेसिपी है। बहुत ही कमाल की ये रेसिपी बनकर तैयार होती है। तो बस आप लोगों ने भी इस रमज़ान में इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना है और अपना फीडबैक मेरे साथ शेयर करना मत भूलिएगा। आप लोगों को चिकन स्टीम रोस्ट की रेसिपी पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें फ्रेंड्स में और फैमिलीज़ में। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, दुआओं में मुझे याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।